आज अपन को बिल्कुल भी अंदाजा नहीं था 63 को बाहर निकालते टाइम कुछ ऐसा हो जाएगा। जो छन्नी अपन बरेली से अपनी 63 के लिए लेके आए थे वो अपनी 63 में 4-5 इंच ऊंची पड़ रही थी। तो आज अपन को इसको इकट्ठा कर फिर से बरेली के लिए निकलना पड़ा। तो पेट्रोल टैंक पहुंच जाते और वहां से पेट्रोल डलवा कर सीधे नज़ारा देखते हुए पहुंच जाते बटेरा। और बटेरा से सीधे हाईवे पहुंच जाते अपन बरेली। और बरेली में पहुंच के अपन पहुंच जाते जहाँ से अपन ने छन्नी ली थी। और वहाँ जाकर इसे नपवाते तो ये आती 4-5 इंच ऊंची। फिर अपन दूसरी दुकान पे जाते वहाँ अपन को 9.5 फीट की छन्नी मिल जाती है, जो कि अपन उसे नाप कर ले आते 9.5 फीट की कटवा कर फिक्स। और वहाँ से अपन आ जाते घर। और घर आ जाकर 63 को बाहर निकालते हैं, लेकिन वहाँ हार्वेस्टर पास में खड़ा था तो बहुत दिक्कत हुई। और इसे निकाल कर अपन ले जाते कॉलोनी और सेट करवा लेते छन्नी।